सूखी खांसी के क्या लक्षण होते हैं? उत्तर जानने से पहले अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। उत्तर है सूखी खांसी के कई लक्षण हैं, जैसे मलगम न आना, गले में जलन, लगातार खांसी होना, आवाज बैठना, छाती में दर्द, सांस लेने में परेशानी, थकान महसूस होना।